आखिर ये कैसा माया चाल है, मेरे साथ बस बने रहना आज तक और सब्सक्राइब। मंगलवार के दिन पाथड़ी गांव के रोड से मैं हवा को चीरते हुए चल देता हूँ, जिसमें सामने से गाड़ी आती जाती रहती है। उसके बाद मैं आ जाता हूँ पाथड़ी गांव में, जहाँ पे गाड़ियाँ कम लोग ज्यादा। पाथड़ी गांव के और अंदर आने के बाद इतनी सारी हरियाली, रास्ते के आजू बाजू में पेड़ और रास्ते के बीच में पानी, जहाँ पे रिक्शा और गाड़ी सब जाती है। तभी मेरी गाड़ी के आगे एक एजेंट आ जाता है, जो एजेंट अपनी फुड़फुड़ी लेके चल देता है आगे आके, जिसका मैं पीछा करता हूँ। जैसे ही मैं वीडियो बंद करके चालू करता हूँ, वैसे मैं लगे पांडुलिनी वाले रोड पे, उसी रोड पे एक कुत्ता अपने नशीले आंखों से मुझे देख रहा था। उसकी नशीली आंख छोड़ के मैं आ जाता हूँ पांडुलिनी वाले पहाड़ पे, मतलब पहाड़ के साइड में। तभी थोड़ी देर बाद हल्की हल्की बारिश शुरू हो जाती है, जिसमें हल्का हल्का मौसम अच्छा और खराब था। तभी बारिश अपना माया जाल करती है पांडुलिनी के पहाड़ के ऊपर, जिसमें आधा पहाड़ गायब हो जाता है और वहाँ पे कुछ भी नहीं दिखता है। और ऐसे ही करते करते सब्सक्राइब कर